हेलो फ्रेंड्स, मैंने ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया पे एक वीडियो पहले डाला था। एक यंग पेशेंट थे हमारे पास जो ओबेस थे और उस पेशेंट में जो लक्षण थे वो थे कि उनको बहुत ज़्यादा खर्राटे आते थे और रात में कभी कभी सांस रुकती भी थी, सुबह उठते थे तो फ्रेश फील नहीं करते थे और उनको मैंने फिर बाईपैप के लिए प्रिस्क्राइब किया था। खैर मेरे पास एक हमारे अंकल हैं, इनको भी सेम सिम्टम्स पहले थे जिसकी वजह से इनको भी हमने स्लीप स्टडी टेस्ट किया था और उसके बाद फिर इनको बाईपैप मशीन प्रेस्क्राइब किया था। तो अंकल आपको क्या लक्षण थे जब मशीन आपको स्टार्ट हुई है, तो क्या लक्षण थे? मशीन आने से पहले मुझको रात में खर्राटे आते थे, कभी कभी उठ के बैठ जाता था, बैठ के सोते सोते बैठ जाता था और बैठ के थोड़ी देर बैठा ऐसा लगता है जैसे सांस रुक रही है और उसको चंद सेकंड के लिए और उसका तुरंत वापस आ जाती थी, फिर मैं सो जाता था और जब सुबह उठता था तो अनइजीनेस लगता था। और जब ऑफिस जाता था तो बैठे बैठे वहाँ क्या कहते मीटिंग भी चल रही तब भी वहाँ नींद आ जाती थी और अपने केबिन में गया तो केबिन में क्या कहते लेकिन जो जितना वर्किंग होता था वर्किंग के बाद मुझे नींद बहुत आती थी। घर पे आया, चाय बनाने के लिए कह दिया मिसेज से, वो चाय लेके आई, तब तक मैं सोफे पे सो गया। टीवी ऑन है, टीवी चल रहा है, मैं सो रहा हूँ, खर्राटे आ रहे हैं। अच्छा, तो कभी ऐसा हुआ गाड़ी वाड़ी चलाते समय नींद आई हो? नहीं, गाड़ी चलाते समय उस समय तो कोई पोजीशन नहीं ऐसी नहीं थी, गाड़ी चलाते समय तो कोई प्रॉब्लम उस समय आपको बीपी या शुगर की बीमारी थी? शुगर और शुगर मुझको 50 के आसपास, 50-51 के आसपास जब मेरी एज थी उसी समय तो शुगर जब आपको स्लीप स्टडी टेस्ट किया गया तो उसके बाद जब आपको बाईपैप मशीन दिया गया तो मशीन लगने के बाद आपको क्या राहत, मतलब क्या महसूस हुआ, कैसा लगा आपको? मशीन जब टेस्ट हुआ, टेस्ट के बाद जो उसकी जो रेशो था वो मेरा 10 टाइम्स ज़्यादा था स्लीपिंग एपनिया का। स्लीप एपनिया हाइपोएपनिया इंडेक्स इंडेक्स जो ज़्यादा था उसका। और जब मशीन लगाया तो मशीन लगाने के बाद अगर मैं 5 घंटे भी सो लूँ तो दिन में ना तो मुझको नींद आती है ना मुझको अनइजीनेस लगता है, ब्लड प्रेशर और शुगर भी कंट्रोल्ड है। मतलब ब्लड प्रेशर और शुगर पे पॉजिटिव इफेक्ट आया। हाँ, पॉजिटिव इफेक्ट है। तो यही चीज मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था कि ये एक ऐसी बीमारी है जिसको हम लोग बीमारी मानते ही नहीं है कि ये बीमारी इस तरह की भी हो सकती है। खर्राटे को लोग हंसी में उड़ा देते हैं कि खर्राटे आ रहे हैं तो बीवी सो नहीं पा रही है। बहुत सारे ऐसे वीडियोस या इस पे मिमिक्री और कमेंट्स होते हैं, मजाक होता है इस चीज़ का, लेकिन ये मजाक वाली चीज़ नहीं है। इसमें ये घातक भी होती है। बहुत सारे रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट इस वजह से होते हैं कि गाड़ी चलाते चलाते लोग सो जाते हैं। उसमें मेजर कारण बहुत सारे लोगों का ऐसा होता है कि जो ओबेस भी होते हैं और जिनके अंदर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के लक्षण अंकल जैसे होते हैं। तो इसमें हम लोग स्लीप स्टडी करने के बाद अगर एपनिया हाइपोएपनिया इंडेक्स बढ़ के आता है तो हम लोग उसमें बाईपैप या सीपैप मशीन देते हैं और वो मशीन लगाने से हमारे स्नोरिंग, खर्राटे कम हो जाते हैं और एपनिया हाइपोएपनिया इंडेक्स भी कम हो जाता है। सुबह मरीज को एनर्जी फुलनेस लगती है, मरीज बहुत फ्रेश फील करता है और धीरे धीरे करके उसके बॉडी में बहुत पॉजिटिव चेंजेस आते हैं। वेट लॉस भी होने लगता है धीरे धीरे करके और पेशेंट काफ़ी एनर्जेटिक हो जाता है। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि एक ऐसी बीमारी भी होती है जिसमें खर्राटे आते हैं, जिसे हम लोग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं। सब लोग अपनी सेहत का ध्यान रखिएगा। हेल्थ एंड वेलनेस चैनल्स में आप लोगों का इतना योगदान है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।